One class. Today we start subject of science with unit number 3, animals. Animals जानवर. जानवर इसमें एनिमल्स कोई से भी हो सकते हैं. डोमेस्टिक एनिमल, फॉरेस्ट एनिमल, पेट एनिमल. एनिमल से मुराद यहाँ पे सब एनिमल्स होंगे. इस चैप्टर में हम एनिमल्स के बारे में पढ़ेंगे कि एनिमल्स क्या क्या होते हैं, इनके फीचर्स क्या होते हैं. इनको समझने के लिए हम शॉर्ट क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं. शॉर्ट क्वेश्चंस पढ़ेंगे, हमें समझ भी आ जाएगा और हम आसानी से कर भी पाएंगे. चलिए जी, क्वेश्चन नंबर 6 स्टार्ट करते हैं पढ़ना. हाउ मैनी लेग्स डू बर्ड्स हैव. हाउ मैनी कितनी, लेग्स टांगे, बर्ड्स परिंदे, हैव हैं परिंदों की कितनी टांगे होती हैं. सवाल का मतलब है परिंदों की कितनी टांगे होती हैं. आंसर में है बर्ड्स हैव 2 legs. लेग्स टांगे, 2 दो, हैव हैं, बर्ड्स परिंदे परिंदों की 2 टांगे हैं या 2 टांगे होती हैं. नॉर्मली 2 ही बर्ड्स की लेग्स होती हैं, इससे ज़्यादा लेग्स बर्ड्स की नहीं होती. लेट्स सपोज अगर हम स्पैरो को देखते हैं, स्पैरो की 2 लेग्स होती हैं. पैरेट को देखें, पैरेट भी एक बर्ड है, उसकी भी 2 टांगे होती हैं. और इसके अलावा जितने भी आप बर्ड्स देखते हैं उनकी हमेशा 2 लेग्स होती हैं. जिनकी ज़्यादा लेग्स होती हैं उनको बर्ड्स नहीं बोलते, उनको एनिमल्स बोलते हैं. ठीक है, बर्ड्स की हमेशा 2 लेग्स होती हैं. आगे क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ चलते हैं. नेम द एनिमल विच हैज नो लेग्स. नेम नाम लिखें, द एनिमल जानवरों का, विच हैज नो लेग्स जिनकी टांगे नहीं होती. नो नहीं, लेग्स टांगे. ऐसे एनिमल का नेम बताएं जिसकी टांगे नहीं होती. आंसर में जाते हैं. आंसर में है स्नेक. सिर्फ स्नेक ऐसा एनिमल है जिसकी टांगे नहीं होती. और भी हैं, वो इंसेक्ट्स में आ जाते हैं, लेकिन एनिमल में स्नेक आता है जिसकी टांगे नहीं होती. और इसके अलावा कोई भी ऐसा एनिमल बर्ड नहीं है जिसकी टांगे नहीं होती. जिनकी नहीं होती वो कुछ इंसेक्ट्स हैं, लेकिन अभी हम सिर्फ एनिमल का बता रहे हैं. ठीक है, एक बार दोबारा से ओवरव्यू देती चलो. क्वेश्चन नंबर 6 में उन्होंने बर्ड्स के बारे में पूछा है कि बर्ड्स की कितनी टांगे होती हैं. बर्ड्स की आपने बताना है बर्ड्स हैव 2 legs. सेकंड में नेम द एनिमल विच हैव नो लेग्स. ऐसे एनिमल का नेम बताना है जिसके लेग्स टांगे नहीं होती. वो है स्नेक. ये आपका क्वेश्चन नंबर 6 और क्वेश्चन नंबर 7 आपको लिख दिया गया है. आपने 5 अप्रैल में क्वेश्चन नंबर 6 लिखना है, 6 अप्रैल में क्वेश्चन नंबर 7 लिखना है. डेट वाइज काम करना है. 5th में क्वेश्चन नंबर 6 करना है, 6 में क्वेश्चन नंबर 7 करना है. होप सो कि आपको लेक्चर समझ आया होगा. इसको डन कीजिए.